Hello students, good morning to all of you. I hope you all are in good health and taking great care of yourself and also preparing well for your exams, right? As you know students, that we started our revision with chapter number 18 from our grammar book, that is Adventures with Grammar and Composition. Chapter number 18 is Sentences. So we have already done the revision before. So I have just completed the revision of chapter number 9 and 12, that is active, passive and perfect tenses. So now today we would be just going through the revision of formal letters. I know that you have already studied formal letters before and you have also submitted it as an SEA in periodic test 3. But as it is going to come in exam, so I am just revising this topic so that you don't forget what all things are to be included in the formal letter, right? So let's see quickly what is writing letter writing. Well, letter writing is considered to be the most important part of our life, and it was the only source of communication in the earlier time, right? When there were no phones, when there were no mobiles, yeah, landlines. At that moment, pager, fax, वो सारी चीज़ें जब नहीं हुआ करती थी, at that time, letter was the only way of communicating, right? Nowadays, that letter writing has not been that common, in a sense कि post के through हम लोग नहीं भेजते हैं, we do write emails, right? हम लोग mail करते हैं, तो उसके अंदर हम letter के format में ही letter writing करते हैं, so that's the reason it is considered to be very important, because we normally write letters to our friends and relatives, right? And also to the person who are higher in position, या फिर हमारे जो elders हुए या फिर ऐसे लोग जिनको हम नहीं जानते हैं, we are not acquainted with them, उन लोगों को भी letters लिखने पड़ते हैं. So we need to learn how to write a letter. Normally letters are divided into two types, one is informal and the second one is formal. इनफॉर्मल लेटर्स हम लिखते हैं अपने फैमिली, फ्रेंड्स एंड अदर पीपल हुम वी नो क्लोजली. ओके, वी राइट इनफॉर्मल लेटर्स टू द पीपल ऑफ हु बिलोंग्स टू अवर फैमिली, या फिर अपने फ्रेंड्स जो होते हैं या फिर जिनको हम अच्छे से जानते हैं, राइट? उसमें हम लोग अपने एक्सपीरियंसेस, थॉट्स शेयर कर सकते हैं, एंड यू कैन ऑल्सो कॉल इट एज पर्सनल लेटर. एंड वेन यू राइट लेटर्स टू होम यू डोंट नो पर्सनली, या फिर बिजनेस पर्पस के लिए या फिर फॉर्मल रीजंस के लिए, जैसे कि अगर आपको कोई चीज़ ख़रीदनी है, देन यू आर राइटिंग अ लेटर टू द बायर, राइट? या फिर आपको ट्रेन टिकट्स बुक करवानी है, देन यू आर राइटिंग अ लेटर टू द टिकट, टू द रेलवे टिकट विंडो, राइट? मतलब जिस तरह से भी आप लेटर्स लिखते हो, जो स्पेसिफिकली फॉर्मल वे होता है लिखने के लिए, सो वी नीड टू लर्न दैट टू, कि हम कैसे लिख सकते हैं फॉर्मल लेटर्स, राइट? उसमें आप कंसिडर कर सकते हो वो सारे लेटर्स, जैसे कि आप स्कूल के प्रिंसिपल को लिखते हो एज अ स्टूडेंट, राइट? या फिर अपने टीचर को लिखते हो, या बुक्स ऑर्डर करने के लिए बुक स्टोर के ऊपर लिखते हो, और इफ़ यू वॉन्ट टू कंप्लेन अबाउट अ टोस्टर वी बॉट ऑन अ न्यू टीवी दैट इज़ ब्रोकन डाउन, राइट? सो ये सारे लेटर्स जो होते हैं, वो सारे लेटर्स फॉर्मल लेटर्स की कैटेगरी में आते हैं. उसके अंदर एक और लेटर आता है जो है एडिटर ऑफ अ न्यूज़पेपर और अ मैगजीन, दैट इज़ ऑल्सो कंसिडर्ड टू बी एज अ फॉर्मल लेटर, एंड आई थिंक यू हैव ऑलरेडी डन एन SEA रिलेटेड टू इट. ओके, सो लेट्स सी द फॉर्मेट ऑफ फॉर्मल लेटर. So here students, we have the format of formal letter. It's in your book, page 170, you can see over there also. Let us have a look at the formal letter here. The notice how the letter is divided into several parts. The first thing you are going to write is writer's address. That means the sender's address, जो लिख रहा है letter, right? जैसे कि अगर आप letter लिख रहे हो, तो आपको अपना address लिखना है. सी एंड यू नीड टू सी कि उसके अंदर कोई कॉमाज नहीं है, राइट? उसके बाद आप लिखोगे डेट. द सेकेंड थिंग विच यू आर गोइंग टू राइट इज डेट, मैंशन द डेट. देन द थर्ड थिंग वी हैव टू राइट इज द रिसीवर्स नेम, पोजिशन एंड एड्रेस. ओके, द थर्ड थिंग यू आर गोइंग टू राइट इज रिसीवर्स नेम,
देन पोजिशन एंड देन एड्रेस. द नेक्स्ट थिंग इज सैल्यूटेशन. डियर मिस्टर राइना ओवर हियर दे हैव रिटर्न. एंड देन द बॉडी ऑफ द लेटर. बॉडी ऑफ द लेटर का मतलब क्या होता है? जो स्पेसिफिकली आपका कंटेंट होता है वो उसके अंदर आता है बॉडी ऑफ द लेटर में. ठीक है, जिस पर्पस से आप लेटर लिख रहे हो वो जो पूरा कंटेंट आप लिखोगे उसको हम बॉडी ऑफ लेटर कहते हैं. एंड देन इंस्ट्रक्शन इफ देर आर एनी. ओके, जैसे कि यहाँ पे है काइंडली मेक अरेंजमेंट्स टू सेंड द बुक टू द स्कूल एड्रेस गिवन बिलो अलॉन्ग विद द इनवॉइस. राइट, सो दैट इज़ अ काइंड ऑफ इंस्ट्रक्शन कि कहाँ भेजना है, क्या है, वो सारी चीज़ें. वैसे एड्रेस तो आपको आपने लिखा ही है ऊपर, लेकिन फिर भी ये इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है. एंड देन सब्सक्रिप्शन में आप थैंक यू लिखते हो या फिर रिगार्ड्स देते हो. एंड लास्ट थिंग इज़ योर सिग्नेचर. इन योर सिग्नेचर यू हैव टू राइट योर सिंसियरली और योर फेथफुली. फॉर्मल लेटर्स है ना इसलिए, और उसके बाद अपना नाम लिखना है. सो दिस इज़ अ फॉर्मेट ऑफ फॉर्मल लेटर, हाउ यू आर गोइंग टू राइट द लेटर. So let's just read it out. Here, the address is given, Jawaharlal Nehru High School, MG Road, Kolkata, 700097. That is the address. Then date, 23rd March. Then receiver's name, Mr. R.K. Raina, Pragati Bookshops, St. John Street, Kolkata. Then salutation, mein, Dear Mr. Raina. And then the body of the letter, which is the most important part. Thank you for sending us the catalog of the books available in your bookshop. On behalf of Nehru School, I would like to place an order for the following books. The first one is As You Like It, 5 copies. Gitanjali by Rabindranath Tagore, 2 copies. Tom Sawyer, 2 copies. New Oxford Intermediate Learners Dictionary, 10 copies. English Vocabulary in Use Intermediate, 5 copies. Then the instruction. Kindly make arrangements to send the book to the school address given above along with an invoice. Invoice means a bill, right? And then subscription mein thank you. And last is yours sincerely, Vikas Joshi. So, as you can see from the example, the format of the letter has certain features which are different from personal letter. Jaise ki below the date we write the name and the address of the person. जो normally हम informal letter में नहीं लिखते हैं, we don't write receiver name and address and all those things in the informal letter. लेकिन formal letter में हमें date के बाद ये सारी चीज़ें लिखनी है. If we know the name of the person, we use dear, Mr., Mrs., whatever it is. और अगर हमको पता नहीं है नाम क्या है तो हम dear sir या dear madam लिख सकते हैं. Then we use the subscription yours sincerely or your faithfully. जैसे कि मैंने आपको बताया आप ये दो words use कर सकते हो क्योंकि affectionately है, lovingly है, वो सारी चीज़ें हम कब लिखते हैं? Personal letters में लिखते हैं, इसमें नहीं लिख सकते हैं. So we use the subscription yours sincerely or yours faithfully. Then we say thank you towards the end and then sign off with our names. We also use paragraphs in formal letter. पैराग्राफ में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है, जो कंटेंट होता है उसको भी. एंड लैंग्वेज इज़ फॉर्मल. यस, दैट इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग स्टूडेंट्स. व्हेन यू आर राइटिंग अ फॉर्मल लेटर यू कांट यूज कॉन्ट्रैक्शंस, जैसे कि बिकॉज के लिए बी सी जेड नहीं लिख सकते हो, है ना, हाउ आर यू के अंदर एच डब्ल्यू आर यू नहीं लिख सकते हो. सो वो सारी चीज़ें क्या है? कॉन्ट्रैक्शंस है, एब्रीवेशंस है, जो आप नॉर्मली पर्सनल लेटर में यूज़ कर सकते हो. लेकिन जब हम किसी को फॉर्मल लेटर लिखते हैं डोंट यूज़ कॉन्ट्रैक्शंस और एब्रीवेशंस. एंड वी डू नॉट इंक्लूड अननेसेसरी डिटेल्स इन सच लेटर्स. फॉर्मल लेटर्स के अंदर हम कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं डाल सकते हैं. हमको अप टू द पॉइंट जो टॉपिक मिला है उस टॉपिक को ही डिस्कस करना है बॉडी ऑफ द कंटेंट में, उसके अलावा और कुछ नहीं लिखना है. ठीक है, सो ये एक अनदर एग्जाम्पल है, विल जस्ट गो थ्रू इट. हियर दे हैव गिवन द एड्रेस 10 पार्क रोड पुणे 24. देन द डेट इज गिवन 7 जुलाई. नेम एंड एड्रेस ऑफ द रिसीवर द मैनेजर सिल्वर ओक्स होटल जुबली हिल्स हैदराबाद.
सैल्यूटेशंस में डियर सर लिखा है बिकॉज शायद पता नहीं होगा नाम, इसलिए रीज़न फॉर राइटिंग द लेटर. आई वुड लाइक टू बुक टू डबल रूम्स इन योर होटल सिल्वर ओक्स इन जुबली हिल्स हैदराबाद फॉर 4 days फ्रॉम 1 to 4 August. सो नॉर्मली स्टूडेंट्स हम लोग फॉर्मल लेटर में एक और चीज़ का एडिशन करते हैं जो होता है सब्जेक्ट. सब्जेक्ट मीन्स द मेन रीज़न फॉर राइटिंग द लेटर. ओके, हर किसी में नहीं होता है बट येस समटाइम्स वेन यू आर राइटिंग अ फॉर्मल लेटर देर हैज़ टू बी अ रीज़न राइट फॉर राइटिंग दैट लेटर. सो यू कैन राइट इट इन द सब्जेक्ट इन दैट लेटर. सो यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है रीज़न फॉर राइटिंग द लेटर, उसमें लिखा है पहले I would like to book 2 double rooms in your hotel Silver Oaks in Jubilee Hills, Hyderabad for four days from 1 to 4 August. और फिर बाकी की डिटेल्स जो है वो लिखी है. I will be arriving in Hyderabad by the Konark Express from Pune and will reach your hotel on the morning of 1st August around 8:30 AM along with my parents and young brother. So kindly keep the rooms ready. I would be grateful if you could confirm my booking on my email given below. और फिर email address दिया हुआ है, right? क्योंकि email पर booking की है, अरे मतलब जो भी booking किया है उसका confirmation चाहिए उसको इस email के ऊपर, इसलिए right? Subscription yours faithfully and your signature Nihal Ahmed. So here students the content of this letter is divided into 3 to 4 paragraphs, right? और अगर आप नोटिस करोगे यहाँ पे हाय हाउ आर यू, कैसे हो, राइट, पेरेंट्स कैसे हैं, पेरेंट्स को रिगार्ड्स देना, गिव लव टू योर सिस्टर, यंगर सिस्टर, जो भी है, राइट, ये सारी चीज़ें हम लोग फॉर्मल लेटर्स में नहीं लिखते हैं. ठीक है, जो पॉइंट है जैसे कि इसके अंदर है कि आपको रूम्स बुक करवाने हैं, सो यू आर जस्ट गिविंग इन्फॉर्मेशन रिलेटेड टू इट कि आप कब पहुँचने वाले हो हैदराबाद. ठीक है, कौन सी ट्रेन से आने वाले हो, कितने बजे पहुंचोगे. ठीक है, ये सारी चीज़ें ही लिखी हुई है क्योंकि वही चीज़ें सिर्फ इम्पॉर्टेंट है, बाकी कोई भी चीज़ इम्पॉर्टेंट नहीं है. जैसे कि हालचाल पूछना, ये सारी चीज़ें ज़रूरी नहीं है बिकॉज इट्स नॉट एन इनफॉर्मल लेटर. इनफॉर्मल लेटर में आप लिख सकते हो वो सारी चीज़ें, यू कांट राइट दोज थिंग्स इन फॉर्मल लेटर. ओके, सो स्टूडेंट्स आई होप दैट यू अंडरस्टूड हाउ टू राइट अ फॉर्मल लेटर and I hope कि आप लोग एग्ज़ाम में भी इसी फॉर्मेट को फॉलो करके अपना लेटर लिखोगे. ठीक है, सो स्टूडेंट्स ऑल द बेस्ट फॉर योर एग्ज़ाम एंड डू वेल एंड स्कोर वेल इन द एग्ज़ाम्स. थैंक यू.